Hi guys, welcome to my YouTube channel Hajong Dance Assam. तो बंधु खिला आज का मैं अपना खिलागे बाखाटिन पर एक नया ब्लॉग्स नहीं है मैं जुदा नया ब्लॉग्स नहीं है आज का मैं डिमापुर ला ट्रेन स्टेशन ला किस दृश्य देखा चेष्टा करिब तो बंधु खिला मोला भिडिओ अपना खिला फास्ट लगान लास्ट लगे से थाक स्किप ना कराके खूब भला हम आज का सुंदर लगे और जगह खिला खूब सुंदर लोकेशन खिला अपना खिला से थाक मोला भिडिओ और बंधु खिला मोला भिडिओ से जो अपना खिलागे भला लगे मोला चैनल लगे सब्सक्राइब कर और भिडिओ के लाइक कर कमेंट कर तो बंधु खिला बाखाटिन ना कर भिडिओ स्टार्ट कर तो बंधु खिला आस्ते आस्ते जे डिमापुर ट्रेन स्टेशन ला किस दृश्य देखा अपना खिलागे तो बंधु खिला खूब सुंदर हम भिडिओ खूब धमाका हम भिडिओ खूब मजा लगे जगह खिला खूब सुंदर लोकेशन खिला अपना खिला से थाक मोला भिडिओ भल लगे तो बंधु खिला डिमापुर ट्रेन स्टेशन खूब डांगर खूब लम्बा माने नागालैंड डिमापुर माने नागालैंड पड़े ये डिमापुर और डिमापुर डिस्ट्रिक्ट हे कोहिमा डिमापुर डिस्ट्रिक्ट तो बंधु खिला इधर भाषा नागामन आसे और नागालैंड इधर जगह और मैं अपना खिला डिमापुर ट्रेन स्टेशन किस दृश्य देखा चेष्टा कर तो बंधु खिला तो बंधु खिला ट्रेन स्टेशन और बाखाडोर नैका और अल्प जले पाब ट्रेन स्टेशन डिमापुर तो बंधु खिला इटा जगह हे रेल बाजार माने जगह नाम रेल बाजार कय ट्रेन स्टेशन ओसरनी इटा बाजार मैं देखते रही अपना खिलागे से थाक भितरे अल्प साइड बाय इदिने बाजार बहे इटा हले रेल बाजार और आगबाई आसे ट्रेन स्टेशन अल्प आगबाई जले पाब तो बंधु खिला से थाक भितरे तो बंधु खिला फाइनली ट्रेन स्टेशन पाले तो बंधु खिला ऊपर उठब लगे ओभार ब्रिज सीढ़ी दे तो बंधु खिला अपना खिलागे ओभार ब्रिज ऊपर लगान मैं अपना खिलागे ट्रेन स्टेशन ला किस दृश्य देखा चेष्टा कर तो बंधु खिला से थाक भिडिओ आगे बंधु खिला अपना खिला सा इधर डिमापुर ट्रेन स्टेशन ला ओभार ब्रिज और मैं देखा अपना खिला ट्रेन स्टेशन दृश्य ओबाइसा ट्रेन स्टेशन खूब लम्बा बाखार लम्बा खूब डांगर टाउन डिमापुर और लोकेशन तो सुंदर भला अपना खिला जो पाए तो बंधु खिला बाय बाय।